पेंटॉप एमसेट लिखा ना। 90 ग्लूकोस्टिक डिस्को आइसोसेट 3 के सब लिखते हैं। आदि हॉलिस कैथेटर लिखो ना पहले, ऑटो मास लिखो, ऑटो मास लिखो, न्यूलाइजेशन मास लिखो, न्यूलाइजेशन मास लिखो, ड्यूलिन बूडा कट लिखो। बाकी तो एंटीबायोटिक के लिए सर ही बताएंगे ना। एंटीबायोटिक छोड़ देना यार, आज भी किसके पेट में नहीं थी। डेरिफारिन लिख दो एक एम्पुल। अंकल के पास से ले लेते हैं। न्यू पेशेंट आए हैं, पेशेंट सही है थोड़ा सा